हेलो दोस्तों, तो ये मेरे पास लाउड स्पीकर रिपेयरिंग के लिए आया था। ये वही लाउड स्पीकर है फ्रेंड्स, जो मार्केट में बाज़ार वाले सब्जी वाले इसका यूज करते थे फ्रेंड्स। वो मेरे पास हाथ बनने के लिए आया है। तो इसमें समस्या फ्रेंड्स, ये बंद कंडीशन में था, पूरा डेड था फ्रेंड्स। इसमें चार्ज भी नहीं हो रहा था, और जब हम इसके ऑन ऑफ बटन को यहाँ प्रेस करते थे तो ये चालू भी नहीं हो रहा था। तो दोस्तों, इसमें समस्या यहाँ पर था फ्रेंड्स, जिसको मैं अभी आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखिए, 2 ट्रांजिस्टर यहाँ पर लगे हुए हैं। ये दोस्तों, मुझे बहुत अध्ययन करने के बाद पता चला है कि ये हमारे 80-50 ट्रांजिस्टर है। और यहाँ एक और ट्रांजिस्टर एसएमडी फॉर्म में था फ्रेंड्स, वो ख़राब था, जिसका नंबर 8550 था। पीएनपी ट्रांजिस्टर एक और एनपीएन ट्रांजिस्टर 2 यहाँ पर लगे होते थे। तो दोस्तों, हमारा पीएनपी ट्रांजिस्टर ही ख़राब था फ्रेंड्स, जो 8550 है। तो एसएमडी ट्रांजिस्टर मुझे नहीं मिला, तो इस प्रकार से मैं बड़े वाले जो मार्केट में मिलता है 8550 ट्रांजिस्टर, उसको इसके पिन आउट को देखकर यहाँ पर लगा चुका हूँ दोस्तों। और यहाँ पर जो चार्जिंग वाले रेगुलेटर 5 पिन का आप देख रहे हैं, वो ख़राब था, तो हम उसको भी नया लगा चुके हैं। अब ये हमारा बिल्कुल ठीक हो चुका है दोस्तों। इसमें यही खराबी आता है दोस्तों। तो देखिए, मैं यहाँ पर पावर को यहाँ पर प्रेस करके आप लोगों को दिखाता हूँ। ये हमारा ऑन हो रहा है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, हमारा स्पीकर बिल्कुल सही हो चुका है दोस्तों। अगर आप भी इस प्रकार से स्पीकर को रिपेयरिंग करते हैं, लाउड स्पीकर को अगर बंद है, तो आप इस चीज़ को ज़रूर देखिए। इसमें यही खराबी होता है फ्रेंड्स, ये ट्रांजिस्टर ख़राब हो जाते हैं। ये दोनों 80-50 ट्रांजिस्टर है, और ये 85-50 ट्रांजिस्टर है फ्रेंड्स। तो दोस्तों, इसी प्रकार के जानकारी के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों।